हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, कभी कभी ऐसा होता है कि आपका ऑडियो यूनिट होता है बहुत ज़्यादा साउंड करता है। मतलब यहाँ पर क्या है, कंप्रेसर साउंड करता है या फिर क्या चीज़ ऐसी है जो साउंड करती है बहुत ज़्यादा। तो उस समय बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन होती है कि साउंड कहाँ से आ रहा है। तो आपको क्या है, या फिर इंडोर आपका बहुत ज़्यादा साउंड करता है, मतलब इंडोर यूनिट में तो होता है बहुत ज़्यादा साउंड होता है, बहुत ज़्यादा आवाज़ आती है, किरकिर, या फिर बहुत ज़्यादा मतलब साउंड होता है। तो इस तरीके की अगर दिक्कत आ रही है, या फिर कभी कभी ऐसा होता है आपको जो है दिन में सुनाई नहीं देता है, रात में ज़्यादा सुनाई देता है। रात के टाइम जो होता है बहुत ज़्यादा आवाज़ आती है, चाहे वो आउटडोर यूनिट में हो या फिर इंडोर यूनिट में हो। तो उसको आप कैसे क्लियर कर सकते हैं कि जो है आवाज़ कहाँ से आ रही है, साउंड कहाँ से आ रहा है। तो उसी के बारे में ये वीडियो जो है आपको कंप्लीट वॉच कर लेना है, जिससे कि मैं आपको जो इन्फॉर्मेशन दूँ वो अच्छे से समझ आ जाए। टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो करते हैं स्टार्ट। सबसे पहले क्या है, आपको देखना है कि आपके जो साउंड मतलब कर रहा है आउटडोर यूनिट। तो सबसे पहले आपको देखना है कि बॉडी जो होती है, यहाँ पे आप देखें बॉडी आगे का पैनल, जैसे कि यहाँ देख रहे हैं आप एलजी का जो पैनल रखा है यहाँ पर। तो इस पैनल में क्या होता है, जो भी स्क्रू लगे होते हैं वो सारे स्क्रू अच्छे से टाइट होना चाहिए। मतलब जो बॉडी में होते हैं एकदम प्रॉपर तरीके से सारे स्क्रू टाइट हो। वहाँ से क्या होता है, अगर आपका एक दो स्क्रू नहीं लगा होता है तो वहाँ पे साउंड होता है। मतलब जब ये चलता है तो उसके बाद यहाँ से साउंड होता है। तो इस तरीके से ये बॉडी का साउंड होता है। अगर बॉडी आपकी ठीक है उसके बाद भी वहाँ पे साउंड आ रहा है, तो आपको क्या चेक करना है, यहाँ पर क्या होता है, ये पैनल लगे होते हैं, इस पैनल को भी चेक कर लेना। उसके बाद जो है स्क्रू लगाना चाहिए यहाँ पर। उसके बाद जो होता है यहाँ से पाइप टच होता है, जैसे कि हीटिंग कंडेंसर है, यहाँ पे आपने जैसे दूसरा जो है इंस्टॉल किया है, और पाइप आप उसमें टच होगा तब भी वहाँ पे साउंड होगा। या फिर कैपिलरी ट्यूब पाइप से टच होगी फिर भी साउंड होगा। ड्रायर से कैपिलरी ट्यूब टच होगी फिर भी साउंड होगा। क्योंकि नॉन इन्वर्टर एयर कंडीशन में क्या होता है, वहाँ पे कंप्रेसर में एक तो नॉर्मल साउंड होता है, उसके बाद जो होता है कि आपकी थोड़ी बहुत लोजिंग रहेगी, तो इसके बाद और ज़्यादा साउंड होगा। तो ये चीज़ आपको चेक कर लेना है कि आपके पाइप है आप उसमें टच नहीं होना चाहिए। अगर पाइप टच है तो इस तरीके से आप देख रहे हैं, ये कंपनी जो होती है प्रोटेक्शन के लिए देती है, जैसे कि इसमें गैविंग रहे। तो अगर ये नहीं है तो आप कुछ फॉर्म वगैरह या फिर कुछ ऐसा है लगा दें, जिससे कि इसमें थोड़ा डिस्टेंस रहे, और उसके बाद जो है ये आप उसमें टच ना हो। अगर टच होंगे तो जाहिर सी बात है फिर लीकेज के चांसेस रहते हैं। ये पाइप जो है इस तरीके से यहाँ पर टच होगा, फिर साउंड करेगा, और फिर उसके बाद पाइप आपस में खराब हो जाएगा, फिर वहाँ से लीक हो जाएगा। तो अगर साउंड आता है तो आपको पाइप वगैरह, कैपेसिटिव वगैरह, और इसके बाद जो ये पैनल है ये सारी चीज़ चेक कर लेना है। उसके बाद आपने ये सारी चीज़ चेक कर ली, उसके बाद मेन जो है वो आपका कंप्रेसर। कंप्रेसर में क्या होता है, नीचे 3 नट लगे होते हैं। इस नट में क्या होता है, अच्छे से टाइट होना चाहिए। अगर नट टाइट नहीं हुआ फिर भी साउंड होगा। और एक चीज़ यहाँ पर क्या होता है, कंप्रेसर के नीचे ये रबड़ लगी होती है, ठीक है। अगर ये गल जाती हैं, फट जाती हैं, काफ़ी टाइम के बाद ये जो है ख़राब हो जाती हैं, तो आप इनको देख लें कि अगर ये जो है गल जाती हैं, इनको रिप्लेस कर दें, ये मिल जाती हैं। और उसके बाद जो है आपका जो साउंड है वो बिल्कुल ही ख़त्म हो जाएगा। तो यहाँ से, क्योंकि ये जो है गल जाती है, उसके बाद जो इसकी बेस होती है बेस में टच हो जाती है, और फिर ये साउंड बहुत ज़्यादा करता है। तो इस चीज़ को भी आप देख लें। अच्छा, एक चीज़ और होती है, कभी कभी आपका सब कुछ ठीक होता है यहाँ पे कंप्रेसर का स्पेशली, ठीक है। तो कंप्रेसर में सब कुछ ठीक होता है, उसके बाद भी अगर यहाँ पे साउंड हो रहा है, तो आपका जो अंदर से रूटर कभी कभी दिक्कत दे जाता है। जैसे कंप्रेसर बहुत ज़्यादा पुराने हो जाते हैं, 20 साल 25 साल पुराने हो जाते हैं, वहाँ पे जो अंदर का रूटर होता है वो दिक्कत दे जाता है। तो अंदर से कभी कभी रूटर खराब होता है, फिर भी वहाँ पे साउंड करता है। तो उस रूटर को भी, अगर उस कंडीशन में रूटर बहुत ज़्यादा साउंड कर रहा है, तो आपको कंप्रेसर रिप्लेस करना पड़ेगा, तभी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व होएगी, ठीक है। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि अगर एसी बहुत ज़्यादा पुराना है तब दिक्कत आती है रूटर में। तो रूटर अगर ख़राब है तो कंप्रेसर आप रिप्लेस कर दें, उसके बाद दिक्कत दूर हो जाएगी। उसके बाद ये सब कुछ आपने चेक कर लिया, उसके बाद भी अगर आवाज़ कर रहा है, साउंड कर रहा है, तो यहाँ पे ऑल्टरनेट में फैन मोटर लगा होता है, तो इसके ब्लेड को देख लेना है, कोई वायर टच ना हो। ये पैनल जब आप कनेक्ट करते हैं तो ये पैनल इस तरीके से अगर टच हो जाता है कभी कभी इस फैन में, तब भी साउंड करता है। या फैन की जो पुली होती है अंदर, इसमें प्ले आ जाती है, तब भी यहाँ पर साउंड करता है। मतलब इसका ब्लेड जो है वो देख लेना है एकदम, यहाँ पे इस तरीके से देख लेना, अगर प्ले होगी तो आपको नज़र आ जाएगी। या फिर आपकी फैन की मोटर की जो बैंडिंग है अंदर से वो शॉर्ट हो जाती है, या फिर अंदर से रूटर खराब हो जाता है, या वो शाफ्ट खराब हो जाते हैं, फिर भी वहाँ पे जो होता है साउंड होता है। तो इसकी फ़ैन की मोटर भी चेक कर लेना है कि फ़ैन की मोटर जो है वो अंदर से उसका वो शाफ्ट ठीक है या फिर नहीं। इसका नट लूज होगा फिर भी वहाँ पे साउंड होगा। अच्छा, एक चीज़ और, कभी कभी ऐसा होता है कि एसी आपका वॉल स्टैंड पे है और उसके बाद जो है फिर भी साउंड कर रहा है, तो उस कंडीशन में क्या होता है, जब स्टैंड पे एसी लगा होता है तो वहाँ पे क्या होता है, अगर अप एंड डाउन लगा होगा, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होगा, फिर भी वहाँ पे साउंड करेगा। या फिर आपका बेस पे रखा है नीचे, जहाँ पे आपने फर्श रखा है या छत पे रखा है कहीं भी, तो वहाँ पे भी आप देख लें कि आपका जो ऑडियो यूनिट है वो बिल्कुल लेवल में होना चाहिए। अगर अप एंड डाउन थोड़ा बहुत भी होगा फिर भी वहाँ पे साउंड करेगा, ठीक है। क्योंकि जब ऊपर नीचे होता है थोड़ा बहुत एसी, तो कंप्रेसर चलता है, कंप्रेसर का थोड़ा बहुत नॉर्मल साउंड होता है। उसके बाद चलते चलते ऐसा होता है, स्क्रू जो होते हैं ढीले पड़ जाते हैं बॉडी के, तो वहाँ पे फिर साउंड करना स्टार्ट कर देता है। ये सारी चीज़ आपको चेक करना है। उसके बाद बात करते हैं कि इंडोर यूनिट क्यों आपका साउंड करता है।
तो यहाँ पे मेन होता है इंडोर। इंडोर क्या है, कभी भी अगर साउंड करता है तो इंडोर को आप कैसे क्लियर कर सकते हैं कि इंडोर क्यों साउंड कर रहा है। सबसे पहले आपको इंडोर की जो है बॉडी को चेक करना है कि बॉडी जो है उसके स्क्रू वगैरह लगे हैं ठीक से, उसके लॉग वगैरह फिट हैं पीछे के, जैसे कि बैक साइड क्या होता है यहाँ पर इसमें जो लॉग होते हैं, इन लॉगों में ऐसा है, अगर लॉगों में कवर नहीं बैठेगा फिर भी वहाँ पे साउंड करेगा, तो उनको क्या है चेक कर लेना है कि आपके जो है कवर अच्छे से फिट होना चाहिए। फिर उसके बाद आपको देखना है कि आपका मेन जो खेल रहता है, कभी कभी जब से सबसे ज़्यादा अगर साउंड होता है तो ये जो है सर्विसिंग होना चाहिए। अगर सर्विस नहीं होगा फिर भी जो है आपका ब्लोअर जो है साए साए की आवाज़ करेगा उस समय, तो सर साए साए की आवाज़ आती है अगर आपका ये कोयल जो होगी बहुत ज़्यादा गंदी होगी, या फिर आपकी जो फैंस होती हैं ऊपर की जो है डैमेज हो जाती हैं, फिर भी वहाँ पे क्या होता है ब्लोअर आपका साउंड करता है। वो इसलिए करता है क्योंकि यहाँ से एयर को सक नहीं कर पाता है, फिर वहाँ पे साउंड होता है। अच्छा, ये चीज़ जो होती है आपकी सर्विसिंग है, बॉडी भी ठीक है, उसके बाद भी साउंड आ रहा है, तो उस समय क्या करना है आपको, ये चीज़ आपको चेक करना है। यहाँ पे क्या होता है ब्लोअर मोटर लगा होता है, अगर ब्लोअर मोटर जो होता है यहाँ पे जो है इसके स्क्रू नहीं लगे होते हैं ठीक से, तब भी अगर इसमें प्ले रहेगी तो आपका जो है ये साउंड करेगा, ठीक है, मतलब जो ब्लोअर चलेगा फिर साउंड करेगा। तो इसको भी देख लें, या फिर ब्लोअर जो है कभी कभी ब्लोअर भी अंदर से खराब हो जाता है तब भी वो साउंड करता है, इसको भी आपको चेक कर लेना है। ये सारी चीज़ आपको देखना है। उसके बाद जो है यहाँ पे कॉइल लगी होती है, इस साइड देखें हम, ये कॉइल लगी होती है, इसमें स्क्रू लगे होते हैं इस बॉडी में, यहाँ पर मतलब इस तरीके से यहाँ पे स्क्रू लगे होते हैं। ये सारे स्क्रू अगर यहाँ पर नहीं लगे होंगे फिर भी ये जो है साउंड करेगी कॉइल, तो कॉइल को आपको देख लेना है। उसके बाद क्या होता है, यहाँ पर एक बुश लगा होता है, जैसे कि आपको दिखा रहा हूँ मैं यहाँ पर, ये देखें यहाँ पर ये बुश देख लें, ये जो बुश है थोड़ा मैं इधर से दिखाता हूँ, यहाँ पर ये बुश, अगर ये बुश जो होता है इसमें जंग आ जाती है, रबड़ का होता है, इसमें ऑयलिंग वगैरह कर देंगे, उसके बाद जो है कभी कभी चैं चैं की आवाज़ आती है, तो उस तरीके से आप क्या करेंगे यहाँ पर ऑयलिंग कर देंगे, इसको खोल के मतलब इसको हटा के, और उसके बाद ब्लोअर निकाल के ब्लोअर की इसमें ऑयलिंग कर देंगे, उसके बाद जो दिक्कत है वो दूर हो जाएगी 100%, अगर आपका चैं चैं की आवाज़ करता है तब। अच्छा, एक चीज़ और है, कभी कभी ऐसा होता है इसके जो ब्लेड होते हैं वो टूट जाते हैं, तब भी यहाँ पे साउंड होता है, मतलब बहुत ज़्यादा अगर इसके ब्लेड टूट जाएंगे ये वाले, तो आपको इसको रिप्लेस करना पड़ेगा, ठीक है, ब्लोअर को आपको रिप्लेस करना पड़ेगा, तो उसके बाद जो है दिक्कत दूर हो जाएगी। तो ये चीज़ आपको चेक करनी है। उसके बाद यहाँ पर भी आपको देखना है, ये जो कॉइल होती है इस साइड, यहाँ पर क्या होता है स्क्रू लगे होते हैं 2 यहाँ पर, तो इन दोनों को भी आपको चेक कर लेना है कि आपके स्क्रू जो है प्रॉपर तरीके से अटैच होना चाहिए, अगर वो नहीं होंगे फिर भी आपका साउंड आएगा। ये सारी चीज़ आपको इंडोर टू आउटडोर में चेक करना है। बाकी इंडोर जहाँ पर इंस्टॉल है आपका, तो वो डिसबैलेंस नहीं होना चाहिए, उस तरीके से बिल्कुल लेवल में लगा होना चाहिए, अगर लेवल में नहीं हुआ फिर भी वहाँ पे साउंड करेगा। तो ये सारी चीज़ें आपको चेक करना है। अगर फ्रेंड्स वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर नहीं विजिट किया चैनल को सब्सक्राइब कर दो। थैंक यू फॉर वॉचिंग।